वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा अली हैदर वन जाहिद महमूद। अली हैदर बेटा रेडी है तो आ जाए आप। शाबाश। पहला टेस्ट है बेटा। क्वेश्चन आपसे पूछना है। इन पेज पढ़ रहे हैं? इन पेज किस कंपनी ने बनाई? कंपनी का नाम बता दें या सन बता दें कि कब लॉन्च हुआ है? यस यस यस, अंदाज़ा लगा लिया है। ये बेटा 1994 में कंसेप्ट सॉफ्टवेयर नामी कंपनी ने इसको लॉन्च किया। खैर आप बैठे, टाइपिंग जो है वो आप देख लेंगे। यस यस, चलें जी पलवाइन देखें कि अली हैदर जो है वो हमें क्या स्कोर देता है। अली ये बेटा F1 दबाएं, बाकी ठीक है। F1 प्रेस करें। कीबोर्ड चल रहा है। मुझे लगता है कीबोर्ड नहीं चल रहा। कीबोर्ड की तार लगा दोबारा से। क्या बात है। मेरी सदा यार मैं गलती कर सकता हूँ। जी वेरी गुड। थोड़ा सा नीचे करें बोर्ड 30 वर्ड पर मिनट। गलतियाँ कितनी हुई हैं? 58। 30 वर्ड पर मिनट गलतियाँ आपकी हो रही हैं जी 58। सारी मिस्टेक की सही है। टाइम आप 10 मिनट हुआ है, 2 मिनट 23 सेकंड। ठीक है बेटा, शाबाश अली हैदर। ठीक है जी, अली हैदर का टेस्ट हमारा हो चुका है। 30 तक इसकी स्पीड आई है। थैंक यू।